Good afternoon, dear student, and I hope you all are enjoying a nice days at home. But here, be careful. In hand to hand, you have to be sincere in your studies also. Today, I'll just like to complete the part of the lesson that we have stopped last time. Now, that is chapter 3, Ekalavya. We have finished the half portion of it. I have stopped it because I want to give you the time to revise the part of the lesson properly and see the difficult words. And now today we are continuing it. Before that, dear student, I'll just like to say 2 points for all of you, 2 things to all of you. Number one, make a note copy of English and grammar separately. And it should be very good. All the activities should be done that is given in the online classes, and that to that all the activities that will be checked when the school reopens strictly, that will be checked, and there will be no any excuses to given to all of you. So be careful for that. Number second, please use the classroom apps properly. You are not allowed, or you are requested not to send the private comments. Please take the photos of what you have written in your note copies and send it to the classroom map so that your teacher may check it and give you the suitable remarks. So these 2 things you keep it in mind and give a good responses to all of your teachers. Now today, let us go through our lessons, lesson part of lesson. I'll just like to tell you the revision. Let us do the revision first. Let us have some common sense about what we learned last time. I'll tell you in Hindi. ये द्रोणाचार्य जब अपने शिष्यों को, students को जंगल में लेके गया, उसका भेंट एकलव्य से हो गया. एकलव्य जब धनु विद्या में इतना माहिर देखा तो द्रोणाचार्य के मन में ईर्ष्या, ज्वेलस, एनवी, फीलिंग्स ऑफ एनवी, दुश्मन का भाव, ये सब उसके अंदर में आया. फिर भी उसने मुंह से अथवा अपना फेस से ये सब नहीं दिखाया. वो इस मुस्कुराते हुए एकलव्य को कहा, अरे मैंने सिखाया तुम्हें लेकिन तुमने मेरे ना रहते हुए भी मेरे इमेज जो रख कर सीखा है उसके लिए मैं बहुत खुश हूँ. आई एम रियली हैप्पी, बट टुडे आई एम इन फ्रंट ऑफ यू एज अ पर्सन, इन अ पर्सन, इमेज के रूप में नहीं, आज मैं किसके रूप में हूँ, एक जीता जागता पर्सन के रूप में हूँ. सो आई एम वेरी नाइस, आई एम फीलिंग सो नाइस ऑफ यू. You have got a good skill, and according to you, I taught you all these skills. अब ये द्रोणाचार्य ने ये कहा, मैं तुम्हारे कहने के अनुसार ये सब मैंने सिखाया है. तो यहाँ द्रोणाचार्य अब ये जो एकलव्य के ऊपर में एक दुश्मनी का भाव, एक ईर्ष्या का भाव ये उत्पन्न हो रहा था, फिर भी वो अपने चेहरे से नहीं दिखा रहा था. वो स्माइल करके एकलव्य को एक इग्नोरिंग भावना नहीं, एक एक्सेप्टिंग भावना में वो एक्टिंग कर रहा था, क्योंकि ये सबको मालूम है, एवरीबॉडी नोज दैट ही हैड अ डियर प्यूपिल दैट हिज नेम इज अर्जुना, एंड ही हैड प्रॉमिस टू मेक हिम द बेस्ट बोमैन इन द वर्ल्ड. आप यहाँ पे एकलव्य को उससे भी ज़्यादा अच्छा विद्या देखा वो में, धनु विद्या में, तो उसके अंदर में ये सब क्या कहता है इसको, बैड फीलिंग्स टुवर्ड्स एकलव्य, नेगेटिव फीलिंग टुवर्ड्स एकलव्य, ये सब आ रहा था. अब इसके लिए वो क्या करता है अथवा क्या षड्यंत्र करता है, क्या कॉन्स्पिरेसी करता है, देखते हैं हम लोग. लेट अस मूव टू आवर लेसन. दिस इज द पैराग्राफ दैट वी हैव टू
learn today. These are all the paragraphs. You may see it. Now, let us move paragraph by paragraph. As your teacher, I want to test your skill. Let there be a contest here and now, so that your skill can be matched with that of the princess of Hastinapur, who are also my pupils. Now, यहाँ पे एक जाल, द्रोणाचार्य जाल कर रहा है. उसने कहा एकलव्य को, हाँ तुमने अगर मुझे गुरु मानते हो तो क्यों ना एक कंपटीशन हो जाए, कंटेस्ट हो जाए. मेरे यहाँ पे प्रिंसेस राजकुमार सब भी है, हस्तिनापुर का राजकुमार प्रिंसेस सब है, तो उनके साथ तुम्हारा कंटेस्ट क्यों नहीं किया जाए, प्रतियोगिता क्यों नहीं किया जाए. सो ही मेड दिस चॉइस फॉर एकलव्य. एकलव्य लिए ये चॉइस रखा. Nothing could have made Ekalavya happier. Joyfully he agreed to Drona's suggestion. The contest started. All those who had learned from Drona came forward to shoot their arrows at targets named by Drona, but all of them Ekalavya was easily the best, and there was no one, not even Arjuna, who could excel him. One by one they retired, defeated by him, filled with shame and jealousy. Now यहाँ पे जब contest शुरू हुआ तो द्रोणाचार्य ने एक target बना लिया. He made a one target and everyone got the chance to show their skill. One by one everybody just tried. लेकिन सबके माज में एकलव्य ही became the best. Even Arjun could not excel him. Arjun भी उसके आगे खड़ा हो नहीं पाया. अर्जुन से भी वो बेहतर धनुधर था. सो ये सब देखकर एवरीवन वाज सेम. अब इतना विद्या अर्जुन किया था द्रोणाचार्य से, फिर भी वो हार गया एक साधारण लड़का, जंगल के एक साधारण लड़के से, जो सिर्फ एक मूर्ति के सहारे ये धनुष सीखा था. लेकिन उन लोगों के पास तो वो जीता जागता द्रोणाचार्य था. वो तो द्रोणाचार्य के मूर्ति से सिर्फ ये सब सीखा है, तो उन लोगों के पास शर्म भी हो गया, सेम जियोलेसी ईर्ष्या भी हो गया. ईर्ष्या होना तो मुनासिब ही है, यहाँ पे ईर्ष्या तो होना ही था, क्योंकि एकलव्य इतना एक्सपर्ट था धनु में कि नो वन वाज एबल टू स्टैंड हिम. नाउ लेट अस मूव टू अनदर पैसेज पैराग्राफ. द्रोणा लुक्ड राउंड एट द रॉयल पीपल्स who he had trained with such care. He could not bear to think that this boy whom he had turned away and refused to teach had proved their superior. Now Drona apna royal pupils Rajkumar sab ko teach kiya tha, train kiya tha, bahut ekdam hoshiyar purvak, ekdam dhyan purvak, ekdam din apna sab kuch laga ke, apna parishram laga ke sikhaya tha, lekin kya kare, ek बच्चे जिसको उसने कईयों साल पहले इग्नोर किया था सिखाने के लिए, उस बच्चे से हार गया और वो सबके सामने क्या हो गया, सुपीरियर, महान हो गया, सबसे आगे सर्वश्रेष्ठ धनुधर हो गया. सो लेट अस मूव टू अनदर पैराग्राफ. Drona felt bitterly disappointed. He swallowed his feelings and smiled at the boy. Indeed, you have done an excellent job, said Drona. You have learned all your skills from me, as you say, and it appears that I have taught you well. You must also be aware that it is the custom for a pupil to pay his teacher. If I were to ask you for something for having taught you, would you give me what I ask? said Drona. Now यहाँ पे Drona चाल एक छल कर रहा है बेचारा, एक नोवल लड़के के साथ. यहाँ पे द्रोणाचार्य जब ये सब अपना स्टूडेंट पीपल सब फेल होते हुए देखा, हारते हुए देखा एक साधारण एकलव्य से, साधारण लड़के से, तो यहाँ पे वो एकदम डिसअपॉइंटेड, एकदम उदास हो गया.
लेकिन ये उसका जो उदासीपन था, अंदर का जो फीलिंग्स था, उसको छुपा के वो मुंह पे एक हंसी निकाल के बच्चे जो एकलव्य था उसको शाबाशी देने गया, ब्लेसिंग देने गया। अरे यू हैव डन द वेरी एक्सीलेंट जॉब, अरे बहुत उत्कृष्ट था तुम्हारा ये स्किल है। लेकिन यहाँ पे वो द्रोणाचार्य ही इज प्लेइंग द गेम विद एकलव्य नाउ। एकलव्य को कहा, एकलव्य तुम्हें मालूम है कि गुरु को गुरु से शिक्षा हासिल करने के बाद, आफ्टर गेटिंग द नॉलेज फ्रॉम गुरु, द स्टूडेंट्स आर मीन टू गिव पेमेंट। उस टाइम गुरु दक्षिणा दिया जाता था, अभी तो हम लोग क्या सर्टेन अकॉर्डिंग टू द चेंज ऑफ टाइम एंड द टाइम इट इज कॉल्ड द पीपल यूज टू टेक द फीस, बट एट द टाइम इट वॉज द कस्टम टू गिव द गुरु दक्षिणा। वॉट एवर इट इज, जो भी हो, पैसा ही संपत्ति नहीं, कुछ भी हो वो दे सकता था। सो यहाँ पे द्रोणाचार्य भी वही पूछा, मैंने इतना सिखाया तुम्हारे कहने पर, क्योंकि द्रोणाचार्य ने ये कहा तुमने कहा है मैंने सिखाया, तो अगर मैं तुम्हारा इस तरह से मैं तुम्हारा गुरु हो गया तो गुरु को तो कुछ देना पड़ेगा सीखने के बाद, क्या तुम मुझे कुछ दे सकते हो मेरा सिखाने का बदले में? ये द्रोणाचार्य ने एकलव्य से ये पूछा। नाउ नेक्स्ट पैराग्राफ, willingly and with great pleasure said her young man. Now यहाँ पे द्रोणाचार्य he was innocent about what the Drona was playing towards him, और उसने willingly yes कहा, क्यों नहीं गुरु जी, मैं तो बहुत खुश हूँ आपका ये आपको कुछ देने में। So young man एकलव्य ने refuse नहीं किया, उसको क्या किया, accept किया। और क्या होता है देखते हैं, Are you sure you will give me what I want? Asked Drona. Master, I shall give you whatever you ask for, he said, proud and delighted to be regarded as the pupil of the teacher he had admired all his life. अब यहाँ पे जो एकलव्य ने कहा, हाँ मैं दे सकता हूँ गुरुजी आपको, आप जो भी मांगे मैं दे दूँगा, क्योंकि उसको इतना प्रसन्न हो रहा था, इतना खुशी मिल रहा था कि एक उत्कृष्ट द्रोणाचार्य, उत्कृष्ट शिक्षक उसको अपना रहा है। पहले इग्नोर किया था लेकिन अभी उसका स्किल देकर वो उसको अपना रहा है और उसको कुछ मांग रहा है। तो ही वॉज वेरी विलिंग टू गिव वॉट एवर द द्रोना वॉज आस्किंग। नाउ लेट अस मूव टू अनदर पैराग्राफ, द सॉरी देन गिव मी द थंब फ्रॉम योर राइट हैंड कमांडेड द्रोना। उसी टाइम द्रोणा ने कहा, तुम्हारा जो राइट हैंड का थंब मुझे दे देना फॉर एज अ गुरु दक्षिणा, एज अ पेमेंट व्हाट आई हैव टॉट यू। ऐसे करके जब द्रोणाचार्य ने ऐसे करके उसको अपना पेमेंट मांगा, तो क्या कहता है एकलव्य, लेट अस सी। द बॉय स्टार्टलेट स्लाइटली, द्रोणा विश्ड टू मेम हिम सो दैट ही कुड नेवर ड्रॉ हिज बो अगेन एज वेल एज ही डिड With Ekalavya maimed, Arjuna would have no rival. Ekalavya understood this, but he smiled gently. He drew out his sword and with one stroke, he cut off his right thumb and offered it to Drona. Now, यहाँ पे पहले तो बच्चे थोड़ा सोचा, स्टार्ट है, थोड़ा रुक कर स्लाइटली, थोड़ा ज़्यादा समय ना लेते हुए थोड़ा सोचा। उसके बाद में ये सब द्रोना एकलव्य को हानि पहुंचाने के लिए, हर्ट करने, मेम का मतलब होता है हर्ट करना, हर्ट करने के लिए था। तो अगर उसका राइट हैंड का थम ही कट जाएगा तो ही विल नॉट बी एबल टू यूज़ द बो एंड एरो चलाने में वो सक्षम नहीं होगा। ये सब एकलव्य को भी मालूम पड़ गया। ये सब करने के कारण द्रोणाचार्य ही वॉन्टेड टू मेक अर्जुना द फर्स्ट एंड द बेस्ट बोमैन। नहीं तो यहाँ पे एकलव्य क्या होता, अर्जुन से भी सर्वश्रेष्ठ धनुधर होता। सो यहाँ पे एकलव्य सब समझ गया क्यों मांग रहा है ये थम। वो जेंटली मुस्कुराते हुए, मुंह पे एक हंसी निकालते हुए उसने स्वॉर्ड निकाला और अपना थम काट के द्रोणा को ऑफर किया।
Ekalavya's story is a sad one. It is the story of a great wrong done to one who was noble and brave. But the Mahabharata tells us of people who have the strengths and weakness of real people, for there is no one in the world who is completely good or completely bad. यहाँ पे एकलव्य का ये बहुत सैड एपिसोड है, अथवा सैड पार्ट ऑफ द स्टोरी है महाभारत में, जहाँ ये चीज़ नहीं होना चाहिए था, लेकिन फिर भी टू कंप्लीट द ट्रूथ, एक सच को, सत्य को पूरा करने के लिए ये पार्ट हुआ है. और नो वन कैन स्टॉप व्हाट इज़ हैपनिंग, व्हाट इज़ डन बाय द गॉड. भगवान जो करता है उसको रोकने का किसी के पास कोई शक्ति नहीं है. जो भी होता है अच्छे के लिए होता है, ये कहता है. सो यहाँ पे एकलव्य जो महाभारत में इसका एपिसोड जो लिया था एपिसोड में, ये एक बहुत सैड, एकदम उदास है. उसका कहानी उदास से भरा हुआ है, हम लोगों को खुशी नहीं मिलता है उसका कहानी सुन के. लेकिन यहाँ पे महाभारत में जो युद्ध हुआ था, तब महाभारत का जो कहानी है उसमें स्ट्रेंथ एंड वीकनेस, बलिया जो बल है, बल ताकत है, वो दुर्बल को मारते थे या तो उसको टॉर्चर करते थे. ये तो रियल था, ये सब का घटना होते थे वहाँ पे. अज्ञानी मूर्ख को सताना, ये सब होता था. एंड यहाँ पे क्या कहा गया है लास्ट सेंटेंस में, इट इज़ अ वेरी इंपॉर्टेंट अथवा इट्स अ वेरी गुड मीनिंगफुल सेंटेंस. फॉर देर इज़ नो वन इन द वर्ल्ड हु इज़ कम्प्लीटली गुड और कम्प्लीटली एविल. ये संसार में जितना भी पीपल है अथवा प्राणी है, कोई भी कम्प्लीटली पूर्णतः वो अच्छा नहीं है अथवा वो पूर्णतः वो खराब भी नहीं है. जिसके पास अच्छाई है उसके साथ बुराई भी होता है, जिसके साथ बुराई भरा पड़ा हुआ है उसके अंदर में एक अच्छाईपन भी होता है. सो यहाँ पे द्रोणाचार्य अच्छा आदमी था, अच्छा एक टीचर था, उसके अंदर में थोड़ा सा बुराईपन दिखाई दिया. वही बुराईपन के कारण यहाँ पे एकलव्य के ऊपर में ये ट्रैजिक घटना घटा. सो whatever it is done by Drona, it was written before and no one was able to block it or stop it, what will happen next. So it was written already. So let us not think more about that. Let us move to another paragraph. To continue the story, Princess of Hastinapur returned to the city with Drona, while Ekalavya turned back quietly to the forest glades where he lived. Because of Ekalavya's great sacrifice, Arjuna remained the best archer in the world. Now, ये story एक ही सीख देता है कि sacrifice, यहाँ पे एकलव्य का एक great sacrifice का एक शिक्षा देता है कि and another thing is that student must be obedient, he must not अथवा सी मस्ट नॉट डिसओवे द एल्डर्स अथवा टीचर, स्पेशली टीचर. नाउ इसके बाद में क्या हुआ, प्रिंसेस ऑफ हस्तिनापुर दे वेंट टू देयर होम पैलेस. तो आप यहाँ पे एकलव्य भी अपने जंगल में घुस गया, अपने जंगल में चला गया घर पे. अब एकलव्य का ये ग्रेट सेक्रीफाइस के कारण आज हम लोग ये जानते हैं, ये जानने में आया है कि अर्जुन बहुत अच्छा आर्चर अथवा आर्कर, दोनों प्रोनाउंस कर सकते हो, संसार में सबसे बड़ा आर्चर अथवा धनु विद्या में निपुण कौन है, तो हम लोग अर्जुना को कहते हैं. लेकिन द ट्रूथ इज दैट एकलव्य वॉज द बेस्ट देन द अर्जुना. इट वॉज द फॉल्स डीड डन बाय द द्रोणा दैट सेपरेटेड बोथ ऑफ देम टू बी द फर्स्ट एंड सेकेंड. It was the Drona's act that made Arjuna the best bowman in the world and Ekalavya the next. Now let us see all those words, whatever we have learned in this lesson,
देर आर मेनी मोर वर्ड्स दैट आर अंडरलाइन एंड आई हैव गिवन ऑन द स्क्रीन ऑल्सो यू हैव यू कैन सी ऑन द स्क्रीन ऑल्सो सो दिस वर्ड्स ऑल शुड बी रिटर्न इन द नोट कॉपी एंड दैट वर्ड्स इट शुड बी pronounce properly you have to learn the pronunciation and you have to learn the spellings also dear student this much for today let us have a good time that may be awaiting for us that we may get rid of this terrific situation so till our next class have a nice time have a nice evening Thank you and goodbye.